يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى وفيك الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاستبقوا إلى الخيرات وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين بزرگ اور نوجوان دینی بھائیو اللہ پاک نے ایمان والے کو ایمان کے بعد نیکیاں جمع کرنے کا حکم دیا ہے کہ وہ اپنی طاقت کے مطابق نیکیوں کو جمع کرے یہ نیکیاں آدمی کو میزان کے وقت میں کام آئے گی قرآن مجید میں اللہ پاک نے کئی آیتوں میں یہ مضمون بتلایا ہے وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ قیامت کے دن اللہ پاک انصاف کا ترازو قائم کریں گے اس میں ایک پلرے میں نیکی دوسرے میں گناہ رکھے جائیں گے تو میں نے آپ کو گزشتہ جمعے میں یہ بتایا تھا کہ جب ہماری طبیعت ایسی ہو گئی ہے کہ ہم سے گناہ ہو جاتے ہیں تو کیوں نہ ہم اس کے ڈیفنس کے لیے نیکی کرنے کا بھی مجاز بنائیں کہ زیادہ سے زیادہ ہمارے اعمال نامے کے اندر نیکیوں کو جمع کیا جائے اور اللہ پاک نے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے سورسز ایسے ایسے باتیں بتائی کہ آسانی کے ساتھ آدمی اپنے نامائے اعمال میں لاکھوں اور کروڑوں نیکیاں جمع کر سکتا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا کہ آدمی کی باڈی میں 360 جوڑ ہے یہ جو حرکت کرتے مومنٹ ہوتی ہے یہ جوڑ ہر جوڑ کے بدلے میں ایک صدقہ واجب ہے تو صحابہ کو اشکال پیدا ہو چکے پہلی مرتبہ حدیث سنی تھی کہ رسول اللہ اتنا تو کون سا مالدار آدمی ہوگا کہ جو ہو جانا 360 صدقے کرے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر صحابہ کے واسطے سے پوری امت کو یہ پیغام پہنچایا کہ صدقے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آدمی صرف پیسے ڈونیٹ کرے اسی کو صدقہ کہتے ہیں صدقہ یہ نہیں ہے صدقہ آپ کسی سے ہنستے چہرے سے ملاقات کرے یہ صدقہ ہے آپ کسی کے وزن اٹھانے میں ہیلپ کرے یہ صدقہ ہے آپ کسی راستہ بھولے ہوئے بھٹکے ہوئے کو گائیڈ لائن کریں یہ صدقہ ہے راستے سے تکلیف دینے والی چیز کا ہٹانا صدقہ ہے حتیٰ کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا
कि तुम किसी को कोई अच्छी बात बता दो, ये भी सदका है। यानी गर्ज इस हदीस में आप अलैहिस्सलाम ने सदके की बहुत सारी बातों की तरफ गाइडलाइन फरमाई के देखो ये सदके हैं। तो जब इतनी आसानी से के साथ हमारे आमाल नामे में नेकियां आ सकती है, मसलन आप नमाज के लिए मस्जिद को आते हैं, देखते हैं कि गड़ा है, खड्डा है, अंधेरे में किसी भी वक्त कोई आदमी यहां गिर सकता है, तो आसानी से आप कोई ऐसा काम कर सकते थे कि उसके आसपास में कोई ईंट पत्थर वगैरह ऐसी कोई चीज रख देते जिससे आदमी को मालूम हो जाए। हम इसको एक मामूली चीज समझते हैं। किताबों में आता है कि एक आदमी की मग़फ़िरत हुई, किसी उसके जानने वाले ने ख्वाब में देखा तो बताया कि अल्लाह को तुम्हारा कौन सा अमल पसंद आया। उन्होंने कहा कि एक टहनी थी, दरख्त की एक टहनी जो आने जाने वाला जो भी वहां से गुजरता उसके सर में लगती थी, लेकिन किसी को फुर्सत नहीं थी। जैसे आज बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि रास्ते से पास हो रहे हैं और एक चीज हर एक को तकलीफ दे रही है लेकिन कोई उसको हटाने के लिए तैयार नहीं। हालांकि कितनी आसान नेकी, चुनांचे उस नेकी पर अल्लाह पाक ने उसकी कदर फरमाई, इसकी बख्शिश फरमाई। अल्लाह पाक बड़े कदरदान है। मैंने बारहा आपको बतलाया है अल्लाह पाक क्वांटिटी को नहीं देखते हैं, क्वालिटी को देखते हैं। अल्लाह पाक ने क्वांटिटी का मुतालबा भी नहीं किया कि तुम बहुत आमाल लेके आओ, ऐसा कुरान में कहीं नहीं। कुरान में है लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, अच्छा अमल करो, थोड़ा भी करो लेकिन अच्छा अमल करो। तो इसलिए भाइयों ये छोटी छोटी नेकियां जो हमारा बड़ा काम बना सकती है, बल्कि आपने एक शेर भी सुन रखा होगा कि दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना ताअत के लिए कुछ कम न थे कर रोबिया। इतना जबरदस्त शेर है और इसके अंदर इंसान की पैदाइश का मोटिव बताया गया है कि इंसान को अल्लाह ने जो पैदा किया है वो दर्द दिल के वास्ते पैदा किया है। मेरे बुजुर्गों और भाइयों, बड़ी हिम्मत के साथ मैं आपको बतला रहा हूं एक बात, अगर आप इसको सुन पाए, किसी जगह पर आपने किसी को तकलीफ में देखा और आप इस कंडीशन में है कि आप इसकी कोई हेल्प कर सकते, फिर भी आपने जो है उससे आंख मिचोली कर ली, तो आप हाजी हो सकते हैं, आप उम्रा करने वाले हो सकते हैं, आप प्रोफेसर हो सकते हैं, आलिम हो सकते हैं, कारी हो सकते हैं, मुफ्ती हो सकते हैं, मुबल्लिग हो सकते हैं, लेकिन आप एक नेक इंसान नहीं हो सकते। नेक इंसान बनने के लिए जरूरी है कि आदमी का दिल नरम होना चाहिए। हदीस पाक में है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं युहरिम रिफ्क फकद हुरिम कुल्ला, जो दिल की नरमी से महरूम हो गया वो तमाम भलाइयों से महरूम हो गया। इसके पास भलाई नाम की चीज नहीं है। दिल को नरम बनाओ। और दिल नरम कैसे बनेगा? दिल नरम ऐसे बनेगा लोगों की हमदर्दियां जताने से। लोगों को हम जब तकलीफ में देखते हैं तो उसे ये समझे कि ये तकलीफ मेरी तकलीफ है। हदीस पाक में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए जिस्म के मानिंद है, जैसे बॉडी के एक पार्ट में तकलीफ होती है तो दूसरे पार्ट को भी जो है तकलीफ होती है, ऐसे एक मुस्लिम को तकलीफ होने से दूसरे मुस्लिम को भी तकलीफ होनी चाहिए, हमदर्दी होनी चाहिए। आज हमदर्दी नाम की चीज खत्म होती जा रही है, इल्ला माशाल्लाह कुछ पुराने लोगों में हमदर्दियां बाकी रह गई हो, बाकी जो न्यू जनरेशन आ रहा है मैं और मेरी फैमिली बस।
मैं और मेरे बीवी बच्चे, उसके सिवा कोई नहीं। ये आदमी की मेंटालिटी हो जा रही है। मेरे भाइयों, जानवरों को भी अपने बच्चों से तो प्यार होता है, फिर हमारे और जानवरों में क्या फर्क रहा? हमदर्दी, इंसानियत, अल्लाह ने नेकी के मौके जो फराहम फरमाए हैं, इन नेकी के मौकों से मुझे और आपको फायदा उठाना चाहिए। कसम खुदाए पाक की, कब्र में जाने के बाद आप एक एक नेकी के लिए तरसोगे और अफसोस करोगे कि इतना सारा मौका अल्लाह पाक ने मुझे नेकी का दिया था और मैंने हर से गवा दिया। जिस आदमी की, जो आदमी ओवर 50 है, समझो कि इसके असर की नमाज हो गई है। असर मगरिब इशा देर नहीं लगती, असर मगरिब इशा में देर नहीं लगती आदमी। ये मिसाल है बुजुर्गों और भाइयों, आज के जमाने में हम देख रहे हैं कि आदमी की लाइफ कितनी फास्ट जा रही है। और खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की निशानियों में एक बड़ी निशानी ये बताई है कि अल्लाह पाक वक्त में से खैरो बरकत को उठा लेंगे, बरकत ही नहीं रहेगी वक्त में। आज हमारे सामने हम कोई काम करना चाहते हैं तो हम ताज्जुब करते हैं, इतना वक्त निकल गया। तो इससे पहले कि हमारे हाथ से ये चांसेस चले जाए, ऐसे मौके से हमें फायदा उठाना चाहिए। या कोई बड़ी बात है, हदीस में आता है, सही हदीसों में, जुमा के दिन सबसे पहले आने वाला आदमी, सबसे पहले जो मस्जिद में एंट्री देता है, अल्लाह के रास्ते में एक ऊंट दौड़ने करने के बराबर सवाब मिलता है। एक ऊंट अबाउट आज के इसके अंदर उसका 40,000 होगा। किसके पास इतनी हिम्मत है कि भाई वो फोर्ट, मैंने कहा गुजस्ता जुम्मे में कहा था ना कि दौड़ करने के लिए जिगरा चाहिए, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी चीजें बता दी, पहले तुम आए हो तो ऐसा सवाब है जैसे कि एक ऊंट आपने राहे खुदा में दोनित किया है। कोई मुश्किल काम है? अजान होते ही आदमी मस्जिद में आ गया, पहला आया है। दूसरे नंबर पर आया है गाय कुर्बान करने के बराबर सवाब। लगते छोटे सवाब है, लगता छोटा अमल है, लेकिन सवाब कितना बड़ा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क्या मैं तुमको वो चीज न बताऊं कि जो सुर्ख ऊटनियों से भी अफजल है। और अब मैं किसी चीज का वैल्यू बतलाना हो तो उसके लिए ऊंटों की मिसालें देते थे, क्योंकि ऊंट उनके यहां एक कीमती चीज समझी जाती थी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें वो अमल न बताऊं कि जो सुर्ख ऊंट दौड़ करने से भी अफजल है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फजर की नमाज के बाद मस्जिद में एक आयत का सीखना या सिखाना, एक आयत का पढ़ना या पढ़ाना एक सुर्ख उतनी से अफजल है। दो का पढ़ाना दो आयत का, दो सुर्ख उतनियों से, तीन आयत का तीन से, चार आयत का चार से, इस तरह अलैहिस्सलाम ने मिसालें बयान फरमाई। बताओ क्या कोई मुश्किल है? फजर की नमाज के बाद आदमी जब तक के सूरज नहीं निकलता, सूरज के तुलू होने तक मस्जिद में बैठा रहता है, कुरान मजीद सीखता है या सिखाता है, तो कितनी बड़े सवाब। बुखारी शरीफ में रिवायत है कि जो आदमी फजर की नमाज के बाद अपनी जगह पर बैठा है यहां तक के सूरज निकल आया और उसने दो रकात नमाज अदा फरमाई, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसको एक मकबूल हज और मकबूल उमरे का सवाब मिलता है। अब बताओ मुझे और आपको उमरे का सवाब लेना हो तो कितनी जतन करने पड़ते हैं।
हज करना हो तो कितने जतन करने पड़ते हैं, आदमी अपनी जिंदगी की सारी कमाई लगाता है तो ये इबादत अदा होती है। अल्लाह के रसूल इतना नॉर्मल अमल बतला रहे हैं कि आसानी के साथ हम हमारे नामाए आमाल में हजारों की तादाद में उम्रे का सवाब लिखवा सकते हैं, हजारों की तादाद में। तो यकीन होना चाहिए, ऐसा तो नहीं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फुट पकवा पतलाने के लिए फुसलाने के लिए ऐसा कह दिया, ये तो बिल्कुल रियल है जो बताया है, इसमें तो जर्रा बराबर शक की गुंजाइश नहीं है। तो मेरे भाइयों, ये आमाल इसलिए करने के होते हैं कल को कयामत के दिन जब मीजान होगा एक नेकी कम पड़ जाएगा आदमी, एक गुनाह और नेकिया इक्वल हो जाए तो उस वक्त आदमी एक नेकी के लिए तड़पेगा, एक नेकी इधर जाएगा उधर जाएगा इधर जाएगा। तो आप बताओ कि नेकी का कितना वैल्यू है। आज हम ऐसी दुनिया में जहां नेकी का वैल्यू नहीं है, लेकिन मौत के बाद आदमी एक ऐसी दुनिया में जाता है जहां नेकी का वैल्यू है, एक एक नेकी का वैल्यू है। इसलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीसों में नेकी के मौके हमको बताए कि ये नेकी के मौके हैं, इससे फायदा उठाओ। अगर कोई आदमी नेकी के मौकों से फायदा नहीं उठाता तो कुरान मजीद में है या वैलना, वो कयामत के दिन अफसोस करेंगे कि हमने कोताही की और अपनी जिंदगी पर अफसोस करेंगे। मेरे भाइयों, अल्लाह पाक ने, मैं एक बात आपसे ये कह रहा हूं कि जब हमसे गुनाह भी हो ही जाते हैं, जब गुनाह हो जाते हैं तो नेकी करने में पीछे क्यों हटते हैं? दोनों बराबर हिम्मत से करो भाई, गुनाह छूटते नहीं है तो ठीक है नेकी भी तो करो, इंशाल्लाह ये नेकी की बरकत से गुनाह तुम्हारे धीरे धीरे कम हो जाए। लेकिन देखा गया है कि बड़ी बड़ी नेकी के चांसेस आदमी के हाथ में होते हैं लेकिन फिर भी उसको इग्नोर कर देता है। हालांकि आसानी के साथ उस नेकी को आदमी कर सकता था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं यस्सर मुसरन यस्सरहु अल्लाह यौम अल कियामा, जो किसी तंगदस्त को मोहलत देगा, जो किसी मुश्किली में फंसे हुए आदमी के लिए आसानी पैदा करेगा, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अल्लाह पाक इसको कयामत की तंगियों में आसानी पैदा फरमाएंगे। ये मुस्लिम शरीफ में रिवायत है, मैं यस्सर मुसरन यस्सरहु अल्लाह यौम अल कियामा। दूसरी रिवायत में, मन फर्रज अन मुमिनिन कुर्बतम मिन कुरबिद दुनिया فرج الله عنه قربا من قرب الاخره। कितनी जबरदस्त रिवायतें हैं कि जो बंदा किसी मोमिन की कोई दुनियावी तकलीफ, दुनियावी परेशानी इसको हटाता है तो अल्लाह पाक आखिरत की परेशानी को हटाता है। मेरी बात आपको अगर बुरी लगे तो आप मुझे माफ करना, लेकिन ध्यान से सुनना मैं जो आपको कहने जा रहा हूं। किसी की मदद कर देना और किसी के काम आ जाना और हमदर्दी दिखाना, इसका दर्जा कुरान ने, इसका दर्जा हदीस ने नमाज से भी ऊपर रखा है। इसको मैं एक दलील से आपको साबित करता हूं। अगर आप किसी जगह पर नमाज पढ़ रहे हैं, नमाज अदा कर रहे हैं, हालांकि नमाज का दर्जा हम सब जानते हैं कि शरीयत में सबसे ऊपर है। एक बंदा किसी परेशानी में मुब्तला है, मसलन समझो कि आग लग गई, जल रहा है या गड्ढा है और गिर रहा है, तो उस वक्त हुक्म है कि तुम अपनी नमाज को तोड़ के उसकी जान बचाओ। नमाज को तोड़ने का हुक्म दिया गया है। पता चला कि एक की हमदर्दी करना वक्त के तकाजे के मुताबिक इसका दर्जा उसके उससे भी ऊपर हो जाता है। इसको कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, लैसल बिर्र अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबल अल मशरिक वल मग़रिब वलकिन अल बिर्र मन। नेकी क्या है? ये नेकी की डेफिनेशन बताइए शुरू में कि नेकी किसको कहते हैं।
सिर्फ हम जो है पूरब की तरफ या पश्चिम की तरफ कोई रुक करके नमाज पढ़ ले, इसका नाम नेकी नहीं है। नेकी किसको कहते हैं? कुरान मजीद में नेकी को बताया गया है कि इसका नाम नेकी। इसलिए भाइयों, नेकियां तो मोमिन का एक हथियार है, एक जीनत है। कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने जगह जगह पर इल्लल्लज़ीना आमनू वामिलुस्सालिहात नेकियों की तरगीब दी है। हम क्यों नेक आमाल को जो ऐसा समझे कि ऐसा कुछ नहीं होता है? नेक आमाल से आदमी की दुनिया भी सही होती है और उसकी आखिरत भी सही होती है। और छोटा छोटा आमाल, मसलन आपका किसी के पास कर्जा है, आपने किसी को 10,000 रुपये कर्जा दिया है, वादा हो चुका है, फिर वादा पूरा हो गया, वो टाइम पर नहीं दे रहा है, तो हदीस में आता है कि कर्जदार को मोहलत देना। आपने कहा ठीक है भाई, कोई बात नहीं, आपका इंतजाम हो जाए तो मुझे जल्दी दे दे। तो रोजाना 1 रुपया के बदले में 18 रुपये सदका करने का सवाब मिलता है। 18 रुपये यानी आपने 10,000 रुपये है तो 1,80,000 रुपये सदका किए, ऐसा सवाब मिलता है 10,000 रुपये का, आपने उसको मोहलत दी। कितनी आसान चीज है कि आदमी, असल होता ही ये है कि एक आदमी लोगों को कर्जा देने से तो डरता है, वजह यह होती है कि भाई कर्ज तो दे देता है लेकिन कर्ज देना क्या है, दुश्मनी मोल लेना है, इसलिए इसे बेहतर है कि कर्ज दो ही मत। एक तरफ तो ये है और दूसरी तरफ ये खराबी है कि जो लोग देते हैं सही माने में देते नहीं है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, देखो गौर से सुनो, एक बहुत फायदे की बात बता रहा हूं कि जब तुम्हें कोई कर्ज दे तो उसकी अदायगी अच्छे तरीके से करो। हदीस में आया कि अच्छे तरीके का क्या मतलब, अच्छे तरीके का क्या मतलब? तो बतलाया कि तुमने जितना दिया था, जितना लिया था इतना ही वापस मत करो, बल्कि और कुछ ज्यादा दे दो। मसलन एक आदमी ने आपके पास से 10,000 रुपये लिए थे, अब वो 10,000 रुपये आपको 3 महीने के बाद वापस कर रहा है, तो इसका फरीजा ये है कि वो आपको 11,000 रुपये देता है। ये हदीसों में आता है, सामने वाला दीमान करेगा तो सूद हो जाएगा, वो इसका तकाजा करेगा और बाकायदा एग्रीमेंट जैसा होगा तो ये सूद हो जाएगा, लेकिन लेने वाला अगर अपनी तरफ से खुशी से जिसको दिया उसका काम निकल गया। आज बहुत ऐसा होता है, लाखों रुपयों में कोई आदमी आता है तो बोला उन्हें 50 लाख रुपये तुम्हारे पास हो तो मैं मेरा काम निकाल लेता। अब 50 लाख रुपये का उसने काम भी निकाला, अल्लाह ने मुनाफा भी दिया, प्रॉफिट भी मिला, लेकिन माल की मोहब्बत और भूख ऐसा है कि इसको इसके ऊपर 5,000 रुपये देने के लिए तैयार नहीं। अरे 50,000 तुमने कमाए तो उसको भी तो दे दो। समाज ऐसे बनता है। अब होता क्या है कि आदमी ने 50,000 रुपये दिए थे तो वो बेचारा सोचता है कि 50 भी आ जाए तो गनीमत, वो कैसे भी आ जाए तो गनीमत, तो इसकी फिक्र करता है वो कि 50 में से 40 भी आ जाए तो बहुत अच्छा है। तो इसलिए अब मालदार कर्ज देना नहीं चाहते कि भाई कर्ज दो दुश्मनी लो। तो भाइयों, ये नेकियों के मौके होते हैं, इंसानियत की हमदर्दी और इंसानियत की नफा रसानी, ये उम्मत मुहम्मदिया की पैदाइश का मकसद आजम है। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद के अंदर इस उम्मत के मकसद को जिक्र किया है कि ये उम्मत तो तमाम लोगों के नफा के लिए बनाई गई है। अल्लाह ने मुझे और आपको इंसानियत के नफे के लिए बनाया है। आज हम हमारी फैमिली के लिए नफा बख्श नहीं है, हमारे मोहल्ले के लिए नफा बख्श नहीं है, हमारी कम्युनिटी के लिए नफा बख्श नहीं है, तो दूसरी पूरी दुनिया की तो क्या बात है। अरे खुद अपनी जात के लिए नफा बख्श नहीं है, अपनी जात के लिए भी नफा बख्श नहीं है।
हमदर्दी का पहलू अपने अंदर पैदा करो। ये अंबिया की बहुत बड़ी सिफत, हमदर्दी रखना दूसरे से। ये नबियों की सिफत है, अल्लाह के वलियों की सिफत है। अल्लाह के वली जब किसी को ऐसे पोजीशन में देखते थे तो वो ये नहीं देखते थे कि ये शराबी है, कबाबी है, जुआरी है, सट्टाबाजी है, ऐसा नहीं देखते थे। वो ये देखते थे कि अल्लाह का बंदा है और फिर अपने से जो हो सके उसके मुताबिक उसकी मदद करते थे। मदद करने का मतलब ये नहीं है जो मैं बारह आपको बताता हूं कि आदमी ये समझे कि पैसों से ही मदद की जाती है। मदद करने के और भी बहुत से तरीके होते हैं कि जिसके अंदर आदमी सामने वाले की ऐसी मदद कर सकता है कि वो जिंदगी भर उसको दुआएं देता है। किसी को आप पैसे देंगे तो कितना देंगे, 5,000, 10,000, 15,000। कोई ऐसा काम करो कि उसके आने वाली नस्लें आपका जब नाम आए तो रहमतुल्लाह अलैह कहे आपको और कहे कि अल्लाह इसकी कब्रों को नूर से भर देना। ऐसा कोई काम करो मेरे भाइयों, ये आज के जमाने की बहुत बड़ी जरूरत है जो हमारी निगाहों से निकल चुकी है। हम इसकी तरफ तवज्जो देते नहीं है। अल्लाह पाक मुझे और आपको नेकियों का शौक अता फरमाए। असल में नेकियों का शौक अंदर से निकल गया है तो अल्लाह पाक ये नेकियों का शौक और रगबत